भाई उंगली मत चिटका। अच्छा क्यों? उंगली चिटकाना अच्छा नहीं होता है भाई। उंगली चिटकाने से जो हड्डियां होती है ना वो खराब हो जाती है, हड्डियां तेरी कमजोर पड़ जाएंगी। और उन सबको उंगली चिटकाने के पीछे का एक साइंस बताते हैं जो इस वीडियो में आप लोग देखेंगे। बेसिकली क्या होता है, हमारी जो फिंगर्स होती हैं, फिंगर्स के जो जॉइंट्स होते हैं, वहां पर एक लिक्विड भरा होता है जिसे हम कहते हैं सिनोवियल, जो कि नाइट्रोजन गैस रिलीज करता है और नाइट्रोजन गैस के ही बबल्स बनते हैं। और जब हम लोग उंगलियां चिटकाते हैं तो बबल्स के फूटने क्या हो जाती है, ना कि हड्डियों के चिटकने की। और हर 20 मिनट्स में ये बबल दोबारा बनते हैं। हर 20 मिनट्स के बाद अपनी उंगलियों को दोबारा चटका सकते हैं। यानी कि भाई मैं भी उंगलियां चटका सकता हूँ? हाँ भाई, अब तू भी उंगलियां चटका सकता है। उंगलियां चटकाने से कोई भी तुझे नुकसान नहीं होगा और आप लोग भी उंगलियां चटकाइए दम से, कुछ भी आपको इसका नुकसान नहीं होगा।